बड़ी नौए इंसान की रहनुमा है, सिराते हुदा है, अहादीस नबवी। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عن ابي هريرة مرفوعا لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن سيدنا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زانی زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن جب شرابی شراب پیتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا وَلَا يَسْرِقُ حِينَ يَسْرِقُ وَهُوَ مُؤْمِنٌ جو چور چوری کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا وَلَا يَنْتَهِبُ نُحْبَةٌ يَرْفَعُ النَّاسُ إِلَيْهِ أَبْصَارَهُمْ وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور جب ڈاکو زبردستی لوٹ مار کرتا ہے اور لوگ اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ مومن نہیں ہوتا حدیث میں چار کبیرہ گناہوں پر وعید بیان کی گئی ہے وعید کیا ہے کہ عین اس موقع پر جب کوئی زنا کرتا ہے چوری کرتا ہے شراب پیتا ہے یا ڈاکہ ڈالتا ہے ایمان اس کے اندر سے رخصت ہو جاتا ہے پھر ایمان اس کے اوپر سایہ کیے رکھتا ہے جب وہ اس عمل کو چھوڑ دیتا ہے تو ایمان لوٹ آتا ہے تو چار گناہوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں وضاحت کی ہے اور اس لیے وضاحت کی کہ مسلمانوں کو ان جرائم سے گریز کرنا چاہیے یاد رکھیے گا دنیا کی سب سے بڑی دولت ایمان ہے یہ سرمایہ ایسا ہے جس کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے اور اس سرمایہ کو لوٹنے کے لیے شیطان کوشش کرتا اس وجہ سے مسلمانوں کو ایسے ہر جرم سے گریز کرنا چاہیے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جس کی وجہ سے ایمان میں کمی آ جاتی ہے یا ایمان وقتی طور پر بھی رخصت ہو جاتا ہے ایسے گناہوں سے گریز کرنا چاہیے اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ایسا مجرم ایمان سے محروم ہو جاتا ہے ان کے ایمان میں نقص آتا ہے یعنی اگر آپ دیکھیے کہ ایک کام کسی نے فرض کریں ڈاکو نے ڈاکہ ڈالنے کے لیے دو گھنٹے وہ ڈاکہ ڈالتا رہا کسی علاقے میں کسی جگہ پر اب ان دو گھنٹوں کے درمیان اس کے اندر ایمان نہیں ہے اب جب دوبارہ ایمان لوٹ کر آئے گا تو کیا اس کے اندر کوئی خلل نہیں آئے گا کیا کوئی خلا پیدا نہیں ہوگا کیا کوئی نقص نہیں آئے گا کیا کوئی کمی واقع نہیں ہوگی تو ایسا خلا پیدا ہو جاتا ہے جس کو پر کرنا انتہائی مشکل ہے جس کے لیے پہلے والی پوزیشن پر جانا بھی انتہائی مشکل ہو جاتا ہے جیسے حافظ ابن قیم لکھتے ہیں الوابل السیب میں ایک عام مومن کے بارے میں بھی کہ بندے کے اندر جیسے اسے بھوک لگتی ہے تو پیٹ میں خلا پیدا ہو جاتا ہے اسی طرح سے اللہ کے ذکر کے بغیر بندے کے اندر ایک خلا پیدا ہو جاتا ہے فاقے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے اس فاقے کی کیفیت کو جو چیز ختم کرتی ہے وہ اللہ کا ذکر ہے اللہ کی یاد اور گناہگار انسان کے لیے رب کی یاد کا پہلا طریقہ استغفار ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے ندامت کا اظہار توبہ اور اسی طرح سے پھر تلافی پھر اگر کوئی کبیرہ گناہ ہے اس پر حد جاری ہوتی ہے تو ظاہر اسلامک سٹیٹ میں تو حد بھی لگائی جائے گی اور اللہ تعالیٰ سے معافی یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا جب بندہ زنا کرتا ہے تو اس سے ایمان کا نور نکل جاتا ہے اور اس کے اوپر سائبان کی طرح منتظر رہتا ہے یعنی جیسے کوئی شامیانہ ہو یا جیسے کوئی بادل ہو اس طرح سے اس کے اوپر رہتا
जब वो बाज आ जाता है तो ईमान उसकी तरफ लौट आता है। सहीहा में ये 509 नंबर पर है। इमाम अल्बानी ने कहा कि अहले सुन्नत ने इस हदीस की ये तावील की है कि ऐसा आदमी मुकम्मल ईमान वाला नहीं रहता, यानी उसका ईमान कामिल नहीं रहता, नाकिस हो जाता है। जानी, शराबी, चोर और डाकू का ईमान नाकिस हो जाता है। यहाँ से एक और उसूल भी हम देखेंगे। इमाम बुखारी ने अपने सही में बाब बांधा है, अल ईमान यजीद व यनकुस, ईमान घटता भी है और बढ़ता भी है। यह हदीस इस बात का सबूत है कि ईमान में कबीरा गुनाहों से नक्स आ जाता है, यानी कमी आ जाती। इसी तरह से नेक अमाल की वजह से ईमान में इजाफा भी होता है। तो अहनाफ इस बात को तस्लीम नहीं करते कि ईमान में कमी या ज्यादती वाक़ होती है। तो इमाम बुखारी ने इसको साबित करने के लिए कुरान हकीम की बहुत सी आयात से इस्तेशहाद किया है। तो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि इंसान जब गुनाह करता है तो गुनाह की वजह से उसके ईमान में नक्स आता है। तो यहाँ ये जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमाई, इसकी हकीकत को समझना भी ज़रूरी। आपने फरमाया, ला यज़्नी ज़ानी हीना यज़्नी वहुवा मुमिनुन, जब जानी जिना करता है तो वो मोमिन नहीं होता। इससे मुराद ये नहीं है कि वो दायरा ईमान से निकल जाता है। ईमान की नफ़ी नहीं है बल्कि कमाल ईमान की नफ़ी है। तो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि कबीरा गुनाहों के करने की वजह से ईमान लुट जाता है, ईमान में नक्स आता है, कमी वाक़ होती है, वो कमी नहीं पूरी हो पाती। इसी तरह चोर चोरी करता है, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उसने दूसरों को नुकसान पहुंचाया, होता भी है, लेकिन उसका ज़्यादा बड़ा नुकसान है क्योंकि उसका ईमान नाकिस हो जाता है। इसी तरह शराबी शराब पीता, उसकी अक़ल भी मुख्तल होती है, उसका माल भी लगता है, लेकिन असल नुकसान सिर्फ उसकी अक़ल का नहीं, ईमान का है। इसी तरह से जानी, इसकी कई एक सूरतें हैं। अगर कोई जबरन किसी की इज्जत पर हमला आवर होता है तो सिर्फ इतनी बात नहीं कि उसने दूसरे की इज्जत को नुकसान पहुंचाए, बात यह है कि उसने दूसरे का जो नुकसान किया उसकी वजह से दुनिया ही में उस पर कितना बड़ा फ़र्क आया कि उसकी जो दौलत लूटी है वो बहुत बड़ी। तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब के तवस्सुत से इसी वजह से कबीरा गुनाहों पर हद मुकर्रर की है ताकि लोग उस बड़े नुकसान से बच जाएं जो कमी ईमान में वाक़ होती है, फिर उसकी वजह से जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स मुरतब होते हैं, वो आफ्टर इफ़ेक्ट्स, वो असरात जो है वो ज़्यादा ख़राब, क्योंकि इंसान उस नाकिस ईमान के साथ ना तो वैसी नमाज़ें अदा कर पाता है, ना वैसा ज़िक्र कर पाता है, ना फिर अपने आप को दूसरों के बराबर या दूसरों के लायक समझता है। फिर उसके अंदर जो गिल्ट आता है गलती की वजह से, जो पछतावा है, वो उसे चैन नहीं लेने देता। कितने ही कातिल हैं जो कत्ल करने के बाद कभी सुकून की नींद नहीं सो सकते। सहाबे कराम में से भी ऐसे सहाबी हमें मिलते हैं जिन्होंने एक सहाबी को कत्ल करने में मुआवनत की थी, चीख मार कर बेहोश हो जाते थे क्योंकि वो जो पछतावा था वो कहीं चैन नहीं लेने देता था। खुद इंसान के लिए जो नक्स है, इंसान के लिए जो तकलीफ है, रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी वजह से हुदूद भी आयत की, सज़ा भी रखी, अपने नबी के तवसुत से समझाया और लॉजिकली इसको इस तरह से सामने रखा है कि सब लोग अपने बारे में उम्दा फैसला करने के काबिल हो जाएं, अपने आप को सदा गुनाहों से, बुराइयों से बचा कर रखें। अल्लाह ताला हम सबको हमेशा कबीरा और सगीरा गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए। हदीस नंबर 89 है, अन अबी हुरैरा तकाल, सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
इज़ा ज़ना अल-अब्दु खरजा मिन्हुल ईमान, जब बंदा ज़िना करता है तो उससे ईमान का नूर निकल जाता है। वकान कज़्ज़ुल्लती, और उसके ऊपर साइबान की तरह मंतज़िर रहता है। फ़ाइज़न क़ला मिन्हा रजा इलैहिल ईमान, जब वो बाज आ जाता है तो ईमान उसकी तरफ लौट आता है। इससे पता लगता है कि ईमान का नूर ऐसा नहीं है कि एक बार इंसान ज़ुबान से ईमान का इकरार कर ले और हमेशा ईमान की उसी हालत में बरकरार रहे। ईमान इंसान के अंदर से गुनाह करने पर निकल जाता है, इस तरह उसके ईमान में नक्स आ जाता है, और फिर जब कबीरा गुनाह कर चुकता है तो ईमान लौट आता है, लेकिन लौट आने के बावजूद उसकी कैफियत वो नहीं होती जो उस गुनाह से कबल होती है। तो ईमान घटता भी है और बढ़ता भी है, इसलिए हमेशा ऐसे अमाल की तलाश में रहना चाहिए और ऐसे अमाल के लिए कोशिश करनी चाहिए जो ईमान में इजाफा करने वाले हैं। बनी नौए इंसान की रहनुमा है, सिराते हुदा है अहादीस नबवी।